एरोप्लेन में मिली बहुत ही अजीबो गरीब चीजें जो लोग छोड़कर चले गए। और लास्ट वाला तो आप सोच भी नहीं सकते। सबसे पहले एक पैसेंजर 5 फीट लंबा सांप प्लेन में छोड़कर चला गया, जिसे वो एज अ पेट लेकर चढ़ा था। और जब वो फ्लाइट दोबारा उड़ी तो एक बच्चे ने उस सांप को देखा, फिर उसे सेफली पकड़ लिया गया। नेक्स्ट, कोलकाता एयरपोर्ट पर प्लेन की सफाई के वक्त $1 मिलियन का सोना एरोप्लेन के टॉयलेट में मिला, जिसे कोई स्मगल कर रहा था, लेकिन डर के मारे टॉयलेट में ही छोड़ गया। नेक्स्ट, ये अनबिलीवेबल है क्योंकि मॉरिशस एयरपोर्ट पर एक प्लेन के टॉयलेट में एक बच्चा मिला, जिसे एक दरिंदी ने फ्लाइट के दौरान टॉयलेट में जाकर जन्म दिया और डस्टबिन में फेंक कर चली गई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे की जान बच गई।